दलजीत कौर, स्वागत है आपका। हेलो। हेलो, नमस्कार मैम। जी नमस्कार मैम। नमस्कार। जय हिंद, स्वागत है। सर मेरा सवाल है, मेरा बेटा 20 साल का है, उसको खांसी है, बलगम आती है, और उसके बारे में पूछना। ठीक। अच्छा देखिए, कोई भी इलाज अगर लंबा करना हो या कोई रोग अगर लंबा हो तो थोड़ा लंबा इलाज करना चाहिए। अगर अभी खांसी हुई है, अभी कोई भी दवा ले सकते हैं, लेकिन अगर पुराना रोग है तो ये उसके लिए है। वैसे अभी हुआ है तब भी ले सकते हैं, लेकिन फौरी तौर पर हमारे पास लोग आते नहीं हैं इलाज के लिए, तो जो पुराने मरीज़ हैं उनके लिए एक आता है दवा जिसको कहते हैं सपिस्तान, और एक आता है उन्नाब, ये भी एक दवा का नाम है उन्नाब, और एक होती है अलसी, वो सब लोग ज़्यादातर जानते हैं अलसी। तो सपिस्तान, उन्नाब और अलसी तीनों चीज़ें 100-100 ग्राम लेकर पाउडर बना लें, और इसमें 30 ग्राम पीपले भी मिलाकर पाउडर बनाएं। पीपले हमारे किचन के गरम मसालों में मिलती है, जिसे पीपला मूल भी हिंदी में कहते हैं, पीपला मूल। ये 30 ग्राम लें, पाउडर बना लें, और 1 चम्मच सुबह खाली पेट गर्म पानी से बच्चे को खिला दिया करें। और ज़्यादा प्रॉब्लम है तो रात को भी एक खुराक दे सकते हैं, 1 चम्मच, छोटा चाय का चम्मच। इसको इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं कि ये पाउडर आप जितना ये पाउडर है वज़न में उतने ही शहद में मिला दें, और फिर ये शहद में मिलकर ये एक माजून, एक पेस्ट, एक चाटन बन जाती है, तो वो 1 चम्मच खिलाएं। किसी भी तरह आप इस बच्चे को 4-5 महीने लगातार दें ताकि उसको फ़ायदा हो सके। जी।